एक वास्तविक मृत्यु फोटोग्राफर लेंस द्वारा वाराणसी की अजब वार्ता एवॉर्ड विजेता फिल्म बारह बै बारह स्टारकास्ट अमदावाद शहर की खास मुलाकाते સમગ્ર વિશ્વનો પ્રવાસ કર્યા પછી અને ચાલીસથી થી વધુ ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં થયા પછી ગૌરવ પ્રથમ ફિલ્મ બાય રોજ ભારતભરના સિનેમાઘરોમાં રિલીઝ થવાની છે આ એક દુર્લભ ભારતીય ફિલ્મોમાંની એક છે જેને સોળ એમ એમ ફિલ્મ પર શૂટ કરવામાં આવે છે અને જેને વારાણસીની હૃદયમાં શૂટ કરવામાં આવે છે જે આ પ્રાચીન શહેરના એકમાત્ર જીવન મૃત્યુ ફોટોગ્રાફરના લેન્સ દ્વારા अनन्य आकर्षक परिप्रेक्ष्य प्रदान करे छे गौरव वाराणसी ना प्रवास दरमियान एक वास्तविक मृत्यु ना फोटोग्राफर ने मड्यानु याद करयु आणि आ विषयीमा अमाप सिनेमॅटिक क्षमता मडी आ फिल्म ने फेस्टिवल नी सर्किट मा विवेक नाचत मा रीते मेरा नाम है गौरव मदान मैं एक बॉम्बे बेस्ड फिल्ममेकर हूं और मेरी जो डेब्यू फिल्म है जिसका शीर्षक है 12 बाय 12 वो 24 मई को रिलीज हो रही है फिल्म एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किरदार के बारे में है जो कि डेड फोटोग्राफर है ये बनारस में डेड बॉडीज़ की लास्ट फोटोग्राफ्स कैप्चर करता है और एक रियल व्यक्ति के ऊपर एक फिल्म आधारित है फिल्म का जो मूल कथा है वो ये कैरेक्टर एक ऐसे शहर बनारस नाम का जो सबसे एंशियंट शहर है उसमें ये बसर करता है उसकी क्राइसिस है कि स्मार्टफोन्स की एडवेंट की वजह से लोग उसकी सर्विसेज को अवेल नहीं कर रहे हैं उससे वो जूझ रहा है सेम मुश्किल से शहर भी गुजर रहा है मॉडर्निटी की वजह से कॉरिडोर फ्लाई की वजह से बनारस को तोड़ा जा रहा है तो बनारस इज अबाउट टू लूज इट्स आइडेंटिटी सो फिल्म जो बेसिकली एसेंशियली इज़ द पैरल्स बिटवीन दिस कैरेक्टर एंड द टाउन मेरा नाम गीतिका विद्या है आ, मैं हरियाणा में पैदा हुई और फिर कभी अपनी पढ़ाई के लिए कभी अपने काम के लिए कभी अपने सपनों के लिए हरियाणा छोड़ के पहले दिल्ली फिर मुंबई गई मुंबई में आके जो फिल्में बनाती हूँ आज वो फिल्में आप तक पहुँचाने के लिए मैं अहमदाबाद आई हुई हूँ अपने टीम के सारे लोगों के साथ ये फिल्म मेरे लिए बहुत ख़ास है क्योंकि ये फिल्म बनाने के लिए बन जब बन रही थी तो मुझे बनारस बुलाया गया वहाँ पे मैंने पहली बार इतने शब्द देखे जो कभी नहीं देखे थे इतनी अंतिम यात्राएं देखी जितनी कभी नहीं देखी थी और वहाँ से मैं कुछ ऐसा सीखाई जिससे मुझे लगता है मैं एक इंसान के तौर पर बदल गई कभी कभी कोई किताब हम ऐसी पढ़ लेते हैं जो पढ़ के बहुत खुशी होती है और हंसते नहीं हैं पर खुशी होती है हंसने में और खुश खुशी में एक फ़र्क है तो कभी कभार हम ऐसी कोई किताब पढ़ते हैं जो बंद करके रखते हैं और वो किताब हमें बदल देती है थोड़ा ये रहा सूरज और इसकी बहन में मानसी वो बनारस में नहीं रुकी वो दिल्ली चली गई और दिल्ली में वो मेट्रो ट्रेन के टोकन बेचती है और आगे भी सपने देखती है और उसके जीवन में और क्या क्या है वो भी आप फिल्म में देखेंगे वे है मैं बेसिकली भोपाल मध्य प्रदेश से हूँ और पिछले पाँच वर्षों से मुंबई में टेलीविज़न फिल्म वेब सीरीज़ इन सब का हिस्सा रही हूँ और बारह बाय बारह मेरी पहली फिल्म है एज़ अ फीमेल प्रोटैगनिस्ट मैं इस फिल्म में जो सूरज हैं त्रिपाठी उनकी वाइफ का किरदार निभा रही हूँ और देखा जाए कहीं ना कहीं मीना जो किरदार है मेरा वो स्क्रीन uh, पे आने पे इतना मुश्किल नहीं लगा इतना चैलेंजिंग नहीं था क्योंकि मैं शायद मेरे इर्द गिर्द मेरे घर के अंदर बहुत सारी मीनाएँ मिली मुझे